हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे 20 व्हीकल्स नेम यानी कि 20 वाहनों के नाम। ये है बच्चों कार। कार मीन्स क्या होता है? कार। नेक्स्ट है मोटरसाइकिल। मोटरसाइकिल मीन्स क्या होता है? मोटरसाइकिल। नेक्स्ट है बाईसाइकिल। बाईसाइकिल मीन्स क्या होता है? साइकिल। नेक्स्ट है बच्चों बस। बस मीन्स क्या होता है? बस। नेक्स्ट है ट्रैक्टर। ट्रैक्टर मीन्स क्या होता है? ट्रैक्टर। नेक्स्ट है ट्रेन। ट्रेन मीन्स क्या होता है? रेलगाड़ी। नेक्स्ट है बच्चों जीप। जीप मीन्स क्या होता है? जीप। नेक्स्ट है एम्बुलेंस। एम्बुलेंस मीन्स क्या होता है? एम्बुलेंस। नेक्स्ट है बच्चों ट्रक। ट्रक मीन्स क्या होता है? ट्रक। नेक्स्ट है ऑटो रिक्शा। ऑटो रिक्शा मीन्स क्या होता है? ऑटो रिक्शा। नेक्स्ट है एरोप्लेन। एरोप्लेन मीन्स क्या होता है? हवाई जहाज। नेक्स्ट है रोड रोलर। रोड रोलर मीन्स क्या होता है? सड़क बेलन। नेक्स्ट है हॉट एयर बलून। हॉट एयर बलून मीन्स क्या होता है? गर्म हवा का गुब्बारा। नेक्स्ट है सेल बोट। सेल बोट मीन्स क्या होता है? पाल नाव। नेक्स्ट है हेलीकॉप्टर। हेलीकॉप्टर मीन्स क्या होता है? हेलीकॉप्टर। नेक्स्ट है सीमेंट मिक्सर ट्रक। सीमेंट मिक्सर ट्रक मीन्स क्या होता है? सीमेंट मिलाने वाली गाड़ी। नेक्स्ट है बच्चों वैन। वैन मीन्स क्या होता है? वैन। नेक्स्ट है बुलडोजर। बुलडोजर मीन्स क्या होता है? बुलडोजर। नेक्स्ट है शिप। शिप मीन्स क्या होता है? जहाज। नेक्स्ट है बच्चों फायर इंजन। फायर इंजन मीन्स क्या होता है? दमकल।